मैं चाहता हूं कि अब एक ऐसे कलाकार को बुलाया जाए जो कमाल की आवाज रखता है। अल्तमश कहाँ है? अल्तमश, मेरे बच्चे इधर आ। ये वो बुलंद आवाज है कि बुलंद शहर में इसकी आवाज गूंजने वाली है। एक कमाल लड़का है, इसने कभी हाथ नहीं मानी, मेरे पीछे पड़ा रहा कि अनु भाई मुझे आपके शो पर आना ही आना है, गाना ही गाना है। मैंने बोला कि तेरी आवाज इतनी बुलंद है तो पहले तेरा काम शुरू करता हूँ बुलंद शहर में, और बुलंद शहर में बुलंद आवाज लेके आए। अभी से ताली बजाइए, मेरी बात याद हो गया। चलो भाई आपका मुझे थैंक यू सो मच सबसे पहले सर। मैं बहुत खुश नसीब समझता हूँ अपने आप को भी, आपने मुझे ये मौका दिया। थैंक यू सर। और मैं एक चीज़ बताना चाहता हूँ,